मूवीज में साउंड इफेक्ट्स कैसे बनाए जाते हैं, आइए जानते हैं। सबसे पहले मूवीज में जब हड्डी चटकने की आवाज निकालनी होती है तो उसे ये सब्जी की मदद से बनाते हैं। नेक्स्ट, जब आईसीज मूवी में भारी भरकम हाथी के चलने की आवाज निकालनी थी तो उन्होंने पेड़ के मोटे तले का इस्तेमाल किया था। नेक्स्ट, जब मूवीज में चूहे के चलने की आवाज बनानी होती है तो उसे ये छोटी लकड़ी की मदद से बनाते हैं।